नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल पर। आज इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं खांसी जुकाम के लिए 15 रामबाण घरेलू नुस्खों के बारे में। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरिया या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाते। हमारी ही किचन में कई ऐसे नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर हो जाती हैं। तो आइए आपको बताते हैं खांसी जुकाम में रामबाण ये 15 घरेलू नुस्खे। नंबर 1, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 2, गर्म पानी। जितना हो सके गर्म पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आपको सुधार महसूस होगा। नंबर 3, हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दियों में नानी दादी के घर बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेज़ी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ मौजूद रहती हैं जो कि इन्फेक्शन से लड़ती हैं। इसकी एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती हैं। नंबर 4, गर्म पानी और नमक के गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी में भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। नंबर 5, शहद और ब्रांडी। ब्रांडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफ़ी असर होता है। नंबर 6, मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। नंबर 7, आंवला। आंवले में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। नंबर 8, अदरक, तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। नंबर 9, अलसी। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी से आराम मिलेगा। नंबर 10, अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। नंबर 11, लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। नंबर 12, गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते हैं। गेहूँ की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से निजात मिलेगी। नंबर 13, अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पीपली का पाउडर डाल खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर 14, काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। इससे आपको बहुत आराम मिलेगा। नंबर 15, गर्म पदार्थों का सेवन। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। गाजर का जूस। सुनने में अटपटा लग सकता है लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, लेकिन बर्फ़ के साथ इसका सेवन ना करें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी दी हुई जानकारियाँ पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको हमारी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल पाए। धन्यवाद।